ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. विजेचा शॉक लागून एका 17 वर्षीय तरुणाचा दुर्दैवी मृत्यू झाल्याची धक्कादायक घटना उलाहनसगरच्या राधेशाम नगरमध्ये घडली आहे. महावितरणच्या हलगर्जीपणामुळे हा मृत्यू झाल्याचा आरोप नातेवाईकांनी केलाय. परंतु महावितरणच्या अधिकाऱ्यांनी सर्व आरोप फेटाळून लावलेत. सुजल गडपकर असा शॉक लागून मृत्यू झालेल्या तरुणाचं नाव आहे सुजल हा विनस चौक राधेश्याम नगर परिसरात राहतो आज दुपारच्या सुमारास अंघोळ करताना त्याला अचानक कर विजेचा शॉक लागला आणि त्याचा जागीच मृत्यू झालाय दरम्यान सुजलचा मृत्यू हा महावितरणाच्या विद्युत पुरवठा घरात शिरल्यानं शॉक लागून झाल्याचं म्हणणं नातेवाईकांचं आहे तसेच घराशेजारी महावितरणचा ट्रान्सफॉर्मर असून यातून हा सप्लाय झाल्याचाही त्यांचा आरोप आहे त्यामुळे संबंधित कर्मचाऱ्यांवर कारवाई व्हावी अशी मागणी सुजलचे नातेवाईक करत आहेत दरम्यान या घटनेची माहिती मिळताच महावितरणाच्या अधिकाऱ्यांना त्यांनी घटनास्थळी भेट देऊन पाहणी केली असता सुजलच्या बाजूला असलेल्या घरातून शॉक सप्लाय झाल्याचं म्हणणं महावितरणाचं आहे त्यामुळे सुजल ज्या ठिकाणी आंघोळ करत होता त्या ठिकाणी लोखंडी सीडी असून त्याला शॉक येऊन त्याचा मृत्यू झाल्याचं महावितरणचे अधिकारी सांगत आहेत परंतु आता या प्रकरणी सुजलचा मृतदेह मध्यवर्ती रुग्णालयात शवविच्छेदनासाठी हलवण्यात आला असून पुढील तपास विठ्ठलवाडी पोलीस करत आहेत मी कोमरे मी इधर राहती हा इधर जो आहे ना लाइट का शॉर्ट हुआ पहिले शॉर्ट बाद पाच मिनिट लाइट आया लाइट आने के बाद फिर अर्थिंग पुरा इधर सीडी मे उतरा और पुरा पूरा शॉर्ट मतलब करंट उतर गया मेरी लड़की कपड़ा लेने के लिए ऊपर गई तो उसको करंट लगा वो उसने चिल्लाया जोर से मम्मी करंट लगा करंट लगा और इधर का लड़का जो हमारे बाजू का लड़का है वो नहा रहा था वो नहा रहा था तो मेरे लड़की को जैसे ही करंट लगा मैंने कॉल किया एम आई डी सी में मैंने कॉल किया वो लोग कॉल उठा नहीं रहे थे फिर मैंने गाली गलोच किया तब वो लोग लो ने कॉल उठाया तो बोले क्या हुआ मैं बोली देखो इधर करंट उतर गया है पूरा इधर बच्चे लोग नहा भी रहे और मेरे लड़की को भी करंट लगा मैं देखने गई चेक करने गई तो मेरे को भी करंट लगा मेरे को करंट लगने के बाद उसने पता नहीं अब वो नहा रहा था तो वो करंट के पानी के शॉर्ट से अभी क्या नहाने वो उसका बदन तो पूरा गिला ही था तो वो अर्थिंग उसको पूरा उसने खींच लिया वो करंट ने उसको भी खींच लिया तो आधा नाली में और आधा सीढ़ी के पास वो बंदा लड़का वो सत्रह अठारह साल का लड़का देखो अभी इतने से करंट है, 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 है अब लाइट वालों को बुलाए तो लाइट वाले बोलते हैं पंखे का फॉल्ट है पंखे का फॉल्ट है अब पंखे में सब करके दिया हमारे घर में एक फॉल्ट है बाकी दो तीन लोग के घर में उनके घर में भी तो अर्थिंग आ रहा है लापरवाही है इतना कॉल करने के बाद उनको इतना गाली सुनाने के बाद भी वो लोग आए नहीं दो तीन घंटा नहीं आए मैं अभी भी अपना मोबाइल बताती हूँ उनको कितनी बार मैंने कॉल किया तो वॉटन हाँ डीपी जैसा लगा है ना तब से ओपन है वो कितने जनवर मर गए जनवर भी मरे लोग कितने जन भी मरे अरे ये पहले भी हुआ झाड़ भी जल गया दोपहर के टाइम पे कोई आग लगाएगा मचान वाले कोई आग लगाएगा कैसा ये बोलते धूप से हुआ है ऐसा अब करंट से भी हो सकता है इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा अभी हाँ वो ले जिम्मेदारी इतना बच्चा गया ही है। और चार जन को करंट लगाए तीन जन बच गए एक लड़का भी नाली में गिर गया वो भी बच गया है और ये जो जिसको ज्यादा लगा ना वो तो एक्सपायर हो गया वो मेरा नाम कृष्णा उमेश गाड़पकर है मेरा भाई सुजल उमेश अभी आधे घंटे पहले इधर ऊपर शॉर्ट हुआ पोल के ऊपर तो कवा वगैरह ऐसे पूरा जल गया था कवा भी तो उसके बाद में लाइट पूरा ऑफ हो गया तो उसके बाद में थोड़ी देर के बाद में लाइट जैसा आया वैसे एक जन बोला नहीं आया बोलते कि भाई इधर तेरा भाई घरेला बोलता है नहीं सब लड़के लोग उसको लकड़ी से वो कर रहे थे क्योंकि वो नाने को बैठा था इधर यानी कि बोलते इसके अंदर भी करंट पूरा पास हो गया था इसके अंदर वो बाजू वाले के अंदर तो अभी लाइट वाला वो इतना फोन लगाने के बाद में वो डेढ़ दो घंटे के बाद में आया तो बोलते कि फैन के अंदर बोलते करंट वगैरह फैन के नॉर्मल करंट से कैसे आदमी एक टाइम पे बेहोश हो जाएगा ना

तो हमारा आदमी तो था नहीं मालूम नहीं, नहीं कैसा पास हुआ क्या हुआ अभी पहले तो हुआ क्या अभी ना लापरवाही लापरवाही तो उनकी है ना क्या, मांगे क्या, मांगे अभी सब क्या करें उनके ऊपर सब पुलिस वगैरह आएंगे हमारा आदमी चले के हमारा से के गया हमारे ऑन द स्पॉट गया वो तब इसका हमारा तो हमारा लाके देगा मीडिया विठलवाड़ी ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा